नमस्कार। अगर DSSB डास ग्रेड 4 का टाइपिंग टेस्ट पहली बार दे रहे हैं तो ये जानकारी आपके बहुत काम आने वाली है। चलिए सीधे बात करते हैं और समझते हैं कि इस टेस्ट को पास करने के लिए आखिर क्या क्या जरूरी है। ये वो सवाल है जो हर कैंडिडेट के मन में होता है। तो आज हम इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे। हर एक पॉइंट को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे ताकि कोई भी कंफ्यूजन बाकी ना रहे। समझ लीजिए ये आपकी पर्सनल गाइड होने वाली है। हम हर उस नियम और स्ट्रैटेजी पर बात करेंगे जो इस टेस्ट में सफलता दिलाने के लिए जरूरी है। तो तैयार हो जाइए। ठीक है, तो सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये टेस्ट है क्या, इसका पूरा स्ट्रक्चर कैसा है। आइए एक नज़र डालते हैं। तो देखिए, मामला बड़ा सीधा सा है। ये सिर्फ 10 मिनट का एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और सबसे ज़रूरी बात, इसके मार्क्स फाइनल स्कोर में नहीं जुड़ते। ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, मतलब या तो पास या फेल। अब यहाँ इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग में एक ज़रूरी फ़र्क है। इंग्लिश के लिए स्पीड चाहिए 35 वर्ड्स पर मिनट, जबकि हिंदी के लिए 30। और हाँ, हिंदी टाइपिंग वालों के लिए एक और बात, कीबोर्ड लेआउट कृति देव भी हो सकता है और मंगल भी, तो दोनों के लिए तैयार रहना होगा। वर्ड्स पर मिनट या WPM ये तो हम सब ने सुना है, लेकिन DSSB का हिसाब किताब थोड़ा सा अलग है। चलिए समझते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो यहाँ असली कहानी है KDPH की, यानी कि डिप्रेशंस पर आवर। सीधी भाषा में कहें तो 1 घंटे में आपने कीबोर्ड की कितनी कीज दबाई। DSSB आपकी स्पीड को इसी से मापता है, सिर्फ शब्दों से नहीं। इंग्लिश टाइपिंग वालों के लिए जो टारगेट सेट किया गया है वो है 1 घंटे में 10,500 की डिप्रेशंस। अब ये नंबर सुन के घबराना नहीं है, क्योंकि टेस्ट तो सिर्फ 10 मिनट का है। तो जब हम घंटे भर की कैलकुलेशन को 10 मिनट पर लाते हैं तो असली नंबर निकल कर आता है 1750। बस ये है वो मैजिक नंबर जो आपको हिट करना है। अच्छा, अब आते हैं हिंदी टाइपिंग पर। यहां टारगेट थोड़ा अलग है। आपको 1 घंटे में 9,000 की डिप्रेशंस के बराबर स्पीड दिखानी होगी। और इसे भी जब हम 10 मिनट के हिसाब से देखेंगे तो टारगेट बनता है 1500 की डिप्रेशंस का। तो हिंदी वालों के लिए ये नंबर दिमाग में रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, स्पीड की बात हो गई। अब आते हैं उस सवाल पर जो सबको सबसे ज्यादा परेशान करता है, गलतियां। आखिर कितनी गलतियां करने की छूट है? तो एक मोटा नियम ये है कि लगभग 5% तक की गलतियां चल जाएंगी। इससे ज्यादा हुई तो स्पीड चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, मुश्किल हो सकती है। इसे ऐसे देखिए, ये जो बड़ा वाला हिस्सा है ना, 95%, उतनी तो एक्यूरेसी चाहिए ही चाहिए। और वो जो छोटा सा 5% का हिस्सा है ना, बस उतनी ही गुंजाइश है गलती की। अगर इसे नंबरों में बदलें तो इंग्लिश वालों के लिए इसका सीधा मतलब है कि 1750 की डिप्रेशंस में से आप करीब 87 से 90 गलतियां कर सकते हैं। बस यही आपकी लिमिट है। कुछ और जरूरी बातें भी जान लीजिए। सबसे अच्छी खबर, बैक स्पेस अलाउड है, मतलब आप अपनी गलती सुधार सकते हैं। और हाँ, आपकी फाइनल स्पीड गलतियों को काटने के बाद बनती है, जिसे हम नेट स्पीड कहते हैं। इसलिए स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पर बराबर ध्यान देना है। नियम तो हमने समझ लिए, पर सिर्फ नियम जानने से कुछ नहीं होगा। असली चीज तो है तैयारी की स्ट्रैटेजी। तो चलिए अब उस पर बात करते हैं। तो सफलता का सबसे बड़ा मंत्र ये है कि आपको हमेशा मांगी गई स्पीड से ज्यादा की प्रैक्टिस करनी है। ऐसा क्यों? क्योंकि एग्जाम हॉल का प्रेशर आपकी स्पीड को थोड़ा बहुत कम कर ही देता है। इसे ऐसे समझिए, अगर आपको 35 WPM की स्पीड चाहिए तो घर पर आपकी प्रैक्टिस 40 से 45 WPM की होनी चाहिए। ये जो एक्स्ट्रा 5-10 WPM का बफर है ना, यही एग्जाम वाले दिन आपके काम आएगा और आपको कॉन्फिडेंस देगा। तो आपके लिए सेफ प्रैक्टिस टारगेट एकदम साफ हैं। इंग्लिश के लिए 40 से 45 WPM, हिंदी के लिए 35 से 40 WPM, और दोनों ही सूरतों में एक्यूरेसी 90 से 95% के बीच रखनी ही रखनी है। अगर इन टारगेट्स को आप छू रहे हैं तो समझिए कि तैयारी सही रास्ते पर है। तो अब हम लगभग आखिर में आ गए हैं। चलिए इस पूरी चेकलिस्ट का जो सार है उसे एक लाइन में समझते हैं। तो सबसे बड़ी बात यही है कि ये खेल सिर्फ तेज उंगलियों का नहीं है, ये है स्पीड और एक्यूरेसी का कॉम्बिनेशन। तेज उंगलियां तभी काम की हैं जब वो सही बटन दबाएं। तो अंत में अपने आप से बस यही एक सवाल पूछना है, अगली बार जब प्रैक्टिस के लिए बैठें तो सिर्फ स्पीड पर नहीं, एक्यूरेसी पर भी ध्यान दें। क्या लगातार 95% की सटीकता हासिल हो पा रही है? क्योंकि इसी सवाल के जवाब में आपकी सफलता का राज छिपा है।